हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है लकी पांचाल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल लकी पांचाल डांस और आपका हमारा यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज मैं आपको सिखाने वाला हूँ कॉफी ग्लाइडर या फिर हेलीकॉप्टर, मतलब दोनों दो नाम से जानते हैं इसको। तो ये हिप हॉप की काफी फेमस स्टेप है और इसको मूव्स भी बोलते हैं। तो चलिए, और प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखना। और मैं न्यू यूट्यूबर तो नहीं, लेकिन 9 मंथ हो चुके हैं, लेकिन मेरी ग्रोथ काफी कम है। तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो के बीच में सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना ताकि मेरी न्यू वीडियो सबसे पहले आप देख सको। और वीडियो के लाइक के काले बटन को प्रेस करके नीला भी कर देना और सारी वीडियो को प्रेस करते हुए जाना आपके दिल में, फेफड़े में, आंखों में, जहाँ पर भी कोई प्यारी सी बात हो तो प्लीज कमेंट में जरूर लिख देना और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर देना। क्योंकि 3 मंथ का मुझे जो भी ग्रोथ करनी है सिर्फ 3 मंथ तो बाकी है। 3 मंथ प्लीज दिल से सपोर्ट कर दीजिए आपके छोटे भाई को। और चलते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे लेग, और लेग से हैंड को भी चेंज करना है, तो वो भी मैं आपको इसी ट्यूटोरियल में सिखाऊंगा। सबसे पहले मैं आपको करके दिखाता हूँ इसको कैसे करते हैं, और फिर आपको सिखाऊंगा। कॉफी ग्लाइडर बोलते हैं इसको और हेलीकॉप्टर भी बोलते हैं, लेकिन हिप हॉप डांस का बहुत मतलब मेरा फेवरेट है, ये बहुत शानदार लगता है। मैंने सोचा कि आज इसको ट्यूटोरियल बना देते हैं। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, फिर मैं आपको सिखाता हूँ कैसे करते हैं इसको। ओके, तो आपको क्या करना है, इसमें सबसे मेन पार्ट जो है कि अपने जो लेग्स है उसको एक ग्लाइडर बोलते हैं, जिसे मिक्सर ग्लाइडर बोलते हैं, उस टाइप का हेलीकॉप्टर भी बोलते हैं इसको। कि हेलीकॉप्टर का फैन भी ऐसा ही राउंड राउंड घूमता है और अपने को भी अपने लेग को राउंड राउंड घुमाना है। तो चलिए, सबसे पहले प्रैक्टिस के लिए जो अपना राइट लेग है इसको स्ट्रेट कर लेंगे, बिल्कुल ज्यादा भी स्ट्रेट नहीं, हल्का सा फोल्ड होगा तो चलेगा। तो स्ट्रेट कर लेते हैं और इसको स्लाइड करते हुए आगे लाएंगे। तो पहले फर्स्ट हैंड ऊपर होगा, तो इसको ध्यान रखना कि फिंगर्स के ऊपर ही रखें। अपने पूरी बॉडी का जो वेट है फिंगर और इस पैर के ऊपर रखें। ओके, तो ये फिंगर से क्या है, मतलब आपके हाथ उठने में बहुत जल्दी होगी, स्पीड रहेगी। और अगर हाथ के बल पर रहोगे तो उठाने में देर लगेगी, तो इसलिए फिंगर के बल पे ही रखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं स्लो मोशन में करके दिखा रहा हूँ। इसको स्लाइड करते हुए लाना है, हाथ ऊपर, जस्ट हाथ को नीचे लाना वापस, फिर ये आया, इधर से भी हैंड को ऊपर करना, फिर जस्ट नीचे रखेगा। और ये जो पैर है इसको जंप करना है, स्पीड से जंप और पीछे से पैर निकालना है। ओके, तो जैसे ही वो स्लाइड करके आएगा तो इसमें फर्स्ट हैंड ये उठाना, फिर रखा जाएगा, फिर सेकंड हैंड, फिर ये, फिर थर्ड को पैर में उठाना है। तो पैर को उठाना है, जंप करना है और पैर को स्लाइड करके वापस उसी जगह पे 360 डिग्री का घूमेगा पूरा राउंड। तो देखिए एक बार फिर से, ये हैंड गया, ये हैंड वापस ऊपर हुआ। अब पैर को जंप देना है, तो पैर से जंप पूरी बॉडी पे देना है, ये ध्यान रखना। पूरी बॉडी पे जंप देके राउंड करना, 1 2 3। ओके, तो इसका जरूर ध्यान रखना। अगर आपकी स्टार्टिंग में अगर उंगली में कोई दिक्कत आ रही है, अगर दर्द कर रही है उंगली यहाँ से, तो एक काम करना, आप उंगली को ऐसे दबा लेना है, ऐसा दबा लेना, इसके बल पर भी आप टिक सकते हो, है ना, नो प्रॉब्लम। तो उससे भी जल्दी हो जाए, लेकिन पूरा जो हैंड है इसको पूरा चिपकाना मत, सिर्फ इतना रखना, इतना, ये वाला पार्ट उठा हुआ रखना। ओके, तो 1 2 3। तो उम्मीद है आप सीख गए होंगे। और जैसे जैसे प्रैक्टिस, मैं भी स्टार्टिंग में जब करता था तो उसमें प्रॉब्लम होती थी, और अभी मैं थोड़ा थक गया हूँ। और स्टार्टिंग में मैं जब करता था तो मुझे भी बहुत प्रॉब्लम होती थी, एक राउंड भी पूरा नहीं होता। तो आप भी प्रैक्टिस करोगे तो धीरे धीरे आ जाएगा। और उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज नीचे लाइक के काले बटन को प्रेस करके नीला कर दीजिए, सारी वीडियो को क्रॉस करते हो जाइए। और कमेंट बॉक्स में आपके दिल में, फेफड़े में, आंकड़े में, जहाँ पर कोई प्यारी सी बात हो प्लीज कमेंट में जरूर लिख दीजिए। और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब बटन जाकर उसे प्रेस करें, साथ में बेल आइकन आएगा तो सब जरूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यू वीडियो
सबसे पहले आप देख सको। और मैं ट्यूटोरियल डांस वीडियो दोनों लाता रहता हूँ, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत थक गया हूँ यार, तो प्लीज आपके लिए इतनी मेहनत की है मैंने इस वीडियो के लिए, तो प्लीज लाइक जरूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ताकि मैं ऐसी लेटेस्ट वीडियो अगली बार भी देख सको। तो चलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।